अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको फ्रिज की मुकम्मल A to Z वायरिंग करने के बारे में बताने वाला हूँ। ये देखें, मैंने फ्रिज का मुकम्मल सामान यानी ये थर्मोस्टेट, ये डोर स्विच, ये होल्डर मुझे फ्रीज़र का मिला, फ्रिज का नहीं मिला। मैं चेक करने के लिए इस होल्डर से आपको बता देता हूँ। ये मुकम्मल वायरिंग करने के बारे में बताऊँगा। मैं इसके कनेक्शन उतार लेता हूँ और फिर मुकम्मल करके आपको दिखाता हूँ। जी दोस्तों, ये जो ब्लैक तार है ना, ब्लैक तार, ये थर्मोस्टेट के 4 वाले ऑप्शन यानी जो सामने में ये देखिए, ये 2 टर्मिनल लगे हुए हैं, इनमें लगा सिंपल ऐसे। ये इन है और ये आउट है। आउट ये 6 पॉइंट है। ये पॉइंट आपको दिखा देता हूँ जूम करके। ये देखिए, ये वाला 3 नंबर है, ये वाला 6। इस पर ज़्यादा लगानी है। ये हीटर का पॉइंट है। ये देखिए, ये 2 इसके हो गए हैं, ये इन और ये आउट है। ये इन से ही 200 को एक तार जाएगी, ये देखिए, और इससे दूसरे टर्मिनल को इसके साथ लगाना है, इसको ऐसे। और ये जो तार है ना, ये बल्ब की तार होती है हमेशा, और ये पॉइंट इस पर लगा है। ये देखिए, एक बार फिर मैं आपको समझा देता हूँ। ये जो ब्लैक तार है ना, ये मेन है, यानी थर्मोस्टेट के 4 पॉइंट पर लगेगी, और जो आउट है वो 6 पॉइंट पर, 3 हीटर का पॉइंट है। और ये जो पूरी तार है, ये अर्थ की तार है, ये इस बॉडी के साथ लगा। ये देखिए, ये लग चुकी है। ये देखिए, मुकम्मल कनेक्शन है। अब मैं इसके आगे आपको बता दूँगा। ये देखिए, सॉरी, ये ना मैं आपको दोबारा करके बता देता। ये इन है हमारी, ये तार, इस पर कोई थिमल नहीं लगेगा, इस पर ऐसे ही टेप कर दें। ये देखें, और ये हमारी बल्ब की तार है। और ये तार वापसी है थर्मोस्टेट की। ये देखें, एक पॉइंट ये लग चुका है,
और एक बल्ब की तार यानी ब्लू तार पर थर्मल लगेगा। ये दो थर्मल हैं, ये देख, एक ये है और एक ये वैसे ही लगी रहनी, इस पर कोई थर्मल नहीं लगना। ऐसे टेप लगा लें इसके ऊपर। ये देखें, एक तार ये है और एक ये दोनों आपस में ऐसे ज्वाइंट कर दें इस तरीके से। और एम्पेयर मीटर को कंटिन्यू ऊपर सेट करें इस जगह पर। ये देखें, और फ्रिज का शो पकड़ लें। ये देखें, इसकी कंटिन्यू यानी बेल बजनी चाहिए। ये देखें, अगर नहीं बजती तो हमारा कनेक्शन गलत था। इस तरीके से आप ये दो थर्मल उतार दिए हैं, अब ये बेल बजे तो फिर भी हमारे कनेक्शन गलत हैं। ये देखें, मैं अब इसके ज़रिए अपना वैक्यूम पंप चलाकर बताने वाला हूँ। एक सी पर लगा दी, ये देख, और एक एन यानी ये टर्मिनल इस पर लगा है। ये देखिए, ये एक पॉइंट सी यानी कॉमन पर, ये देखिए, और ये एन पर। अब मैं आपको चलाकर बताता हूँ। ये देखिए, हमारा कंप्रेसर चल चुका है। ये देखिए, ये होल्डर ख़राब है जिसकी वजह से ये होल्डर नहीं मिल रहा।
और ये मैं आपको थर्मोस्टेट से बंद करके दिखा देता हूँ। ये देखें, ये बंद हो चुका है कंप्रेसर, और इसे हम ऑन फिर करते हैं। ये ऑन हो चुका है। इस तरीके से हम फ्रिज की मुकम्मल वायरिंग कर सकते हैं। ये देखिए 7-8 पॉइंट लेगा।